हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय न्यू चैनल। तो कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ ठीक ही होंगे। तो अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें और लाइक कमेंट करना न भूलें। तो आज की हमारी टॉपिक है कि अपने मोबाइल में कोई भी रिंगटोन कैसे सेट करें। तो इससे पहले रिंगटोन सेट करने के लिए हमें जाना होगा सेटिंग्स में। अब सेटिंग्स को क्लिक करें। सेटिंग्स को क्लिक करने के बाद आपको ढेर सारे ऑप्शंस मिलेंगे, जिसमें से दूसरा वाला ऑप्शन होगा साउंड एंड वाइब्रेशन। इस पर क्लिक करें। क्लिक करने के बाद आपको रिंगटोन नोटिफिकेशन वगैरह वगैरह ऑप्शन दिया होगा। हमें रिंगटोन सेट करना है तो रिंगटोन पर जाएँ और यहाँ पर सिम 1 यूज़ करता है तो सिम 1 पर क्लिक कीजिए। या फिर सिम 2 यूज़ करते सिम 2। तो मेरा सिम 2 है इसलिए मैं सिम 2 पर क्लिक करूँगा। तो यहाँ पर देखिए मोबाइल का रिंगटोन है। अगर ये रिंगटोन आपको अच्छा नहीं लगता तो इधर ऊपर की तरफ प्लस का ऑप्शन दिया होगा, उस पर क्लिक करें। तो यहाँ पर आपके मोबाइल में जितनी भी सॉन्ग्स या रिंगटोन डाउनलोड होगी वो आपको दिख जाएंगे। तो इसमें से मैं कोई भी एक उठा लेता हूँ रिंगटोन, जैसे कि ये। ऊपर की तरफ डन का ऑप्शन दिया होगा, उस पर क्लिक करें और यहाँ पर हमारा रिंगटोन सेट हो चुका है, जैसे कि देख सकते हैं आप। तो आज की हमारी टॉपिक थी जो सॉल्व हो चुकी है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए सी यू।